हमारी अच्छी लग रही है चैनल को लाइक शेयर जरूर कर दें। तो चलते हैं वीडियो। अब ये कोरिया की लड़की है साउथ कोरिया की, इसने विजिट किया है इंडिया और टाइटल भी यही है कि इट्स नॉट रियली इंडिया। मतलब उसने कहा कि जिस तरह मैंने सुना था कि मतलब इतनी गुर्बत है, ये है, उधर बड़ी होती सैनिटेशन के इश्यूज हैं, मतलब हाइजीन के इश्यूज हैं। लेकिन जब उसने विजिट किया उसने फिर टाइटल भी यही लिखा कि इट्स नॉट रियली इंडिया, उधर इंडिया ऐसा लग नहीं रहा। देखते हैं पहले वीडियो फिर देते हैं अपना इस पर रिएक्शन।가면 될 것 같아요. 제가 릭샤 내린 곳은 섹터 53, 54 여기입니다. 역 이름이 이렇게 섹터로 표시가 되어 있더라고요. 오! 에스컬레이터가 있어요. 여기서 보면 지금 엄청 높거든요. 다행이다. 에스컬레이터가 있더니. 와. 플랫폼 표시도 잘 돼 있고요. 아마 2번이 제가 가는 방향이었던 것 같은데 거기 가서 한 번 더 봐야겠어요. 리프트 타면 여기서 내리는 것 같아요. 여기 엄청 크고 엄청 깨끗해요. 바닥에 쓰레기 한 톨이 없어. 와우. 올라가는 것 같은데 티켓을 어디서 사는 거지? 노 엔트리? 저기로 가는 것 같은데? I want to go to Cyber City 35. Thank you. 검사를 한 거. 터치. 개찰구에 토큰을 터치했어요. 나이스 타이밍. 와. 너무 깨끗한데요? 플랫폼 자체가 일단 너무 쾌적해요. 우와. 타보겠습니다. 와. 너무 깨끗해요. 차는 많지 않지만 너무 깨끗하게 잘 됐어요. 이거 토큰으로 터치해서 들어오면 되고 35루피였습니다. 그리고 이런 게 있네요. 뭔가 지금 여기서 탔고 마슝에서 여기서 내려야 되는 것 같은데 현재 위치를 알려줘요. 와, 너무 좋다. 날씨도 날 좋고. 와, 맞네.
전에도 영어로 다 해주는 것 같아. 우와. 당연 소리지만 언니도 다 영어로 해주고 외국인이 타도 전혀 문제가 없을 것 같아요. 이렇게 깨끗하다. 너무 좋아요. 인디아입니다. 진짜 와, 브로가우는 건물들도 다 높고 크고, 와 진짜 인도 오기 전에 상상하던 인도가 아니에요. 절대. 있어서 충격이야. 와, 이렇게 여기서 닦고 이렇게 델리 메트로랑 여기서 환승도 되나 봐. 와, 서 있을 수 있는 곳이 되게 넓게 돼 있어요. 진짜 와우입니다. 와우. 문 닫힐 때도 띵동띵동하고 알려줘요. 진짜 너무 깨끗해. 바닥에 진짜 보이지 않고 냄새도 안 나고 쾌적해요. 좌석도 한국처럼 이렇게 돼 있어. 사이버시티 여기래요. 안내도 너무 깔끔하고 잘 돼있고 감탄. 진짜 감탄. 이쪽에서 문이 열리나 봅니다. 내립니다. 말이에요? 인도 지하철? 이제 오케이, 땡큐. 역시 친절한 인도. 아니, 카메라 세우려다가 방금 떨어뜨렸더니 들어줄까? 하고 어떤 대학생 같은 분이 물어보셨어요. 아니, 지하철이 이렇게 좋아? 아니, 솔직히 인도 오기 전에는
그냥 막 흙바닥, 흙바닥 길거리 이런 것만 상상했거든요. 우리가 인도에 대해서 되게 잘 모르는 거였어요. 와, 저 진짜 그동안 살면서 너무 많이 발전한 것 같, 인도가 많이 발전한 것 같다고 느낀 때도 많았지만 지하철 보고 진짜 놀랐어요. 이건 너무 타고 다닐 만한데? 이거는 뭐 한국 지하철이 되게 세계적으로 많이 발전된 편이라고 들었어요. 근데 뭐 견줄만한 뭐 한국은 와이파이 뭐 이런 시설부터 잘 돼 있지만 너무 깨끗하고 너무 쾌적해요. 인도 여행 오시면 그냥 지하철 타고 다녀도 될 것 같아요, 진짜. 너무 좋습니다. 일단 깨끗, 아무 냄새도 안 나고, 인정하고 갑니다. 이제 저 개찰구로 또 다시 나가면 돼요. 생각에 나갈 때는 포크를 여기서 넘는 건가 봐요. 넘는 건가? 아닌가? Here, 여기구나. 아니야? 뭐야? 여기? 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 어떻게 가는 거지? 아, 저기다. 물어봐야지. 이거 가는 것 같은데 아니었어. 하피나이 고마워. 도와주러 나오십니다. 언니 터치? 오, 땡큐. 자, 도착했습니다. 이제 어디로 가야 되지? 이렇게 루트넷도 있고 다 좋은데 나는 이제 몇 번 출구로 나가야 되지? 이거 봐야겠다. 무거운 가방 안 되고 무상방류 안 되고 강아지도 안 되고 이렇게 안 된다고 써 있네요. 또 역마다 화장실도 있는 것 같아요. 이쪽으로 나가보겠습니다. 그리고 이렇게 다니니까 뭔가 차나 릭샤 타고 다닐 때랑 또 달라요. 더 건물 하나하나, 거리 하나하나 더 자세하게 볼 수 있는 것 같아서. 에스컬레이터가 있네요. 올라오는 전용이겠죠. 걸어 내려가겠습니다. 역마다 리프트도 이렇게 잘 돼 있고 비록 닫았지만 닫아서 여기 이렇게 공용 화장실로 쓰나 봐요. 화장실 어떤 점포? 시공 청소는 잘 돼 있어요. 이렇게 한국처럼 늘 청소를 하나 봐요. 한국 지하철도 청소해 주시는 위원분들이 항상 대기를 하시거든요. 그래서 그런지 진짜 바닥이 난 너무 깨끗한 거가 가장 충격인 것 같아요. 내려와 보겠습니다. 이렇게 지하철을 타고 오다니 진짜 한국에서는 매일매일 출퇴근을 지하철로 해서
지하철이 약간 저 삶의 일부분이었거든요. 근데 또 이렇게 일부 지하철 체험을 할 수 있게 돼서 너무 좋습니다. 도착, 사이버시티 도착. 내려서 지하철 내려서 바로 앞에 이렇게 사이버시티가 있어요. 보안 검색하시는 분이 카메라는 안 된다고, 핸드폰은 촬영이 되는데 카메라 촬영은 안 된대요. 약간 이상한 안내를 받고 핸드폰을 꺼냈습니다. 아, 사이버시티오 진짜 오랜만입니다. 어디를 가볼까. 저 지금 지하철 타기 성공해서 기분이 좀 좋은 것 같아요. 아, 오늘 진짜 날씨도 아름답다. 뭐야? 그냥 크랜스 생겼네 여기. 없었는데? 아, 요즘 인도도 블랙프라이데이 세일한다고 문답 많이 왔거든요. 들어가서 열심히 구경해야겠어. 날씨가 한국의 봄 날씨 같아요. 여기에 한국 브랜드 기아도 있어. 걸어다니기 너무 좋다. 여기도 125 좋은 편이에요. 많이들 앉아 계세요. 야외 자리.
햇살 아래에서 먹는 아이스 아메리카노. 엄청 진해. 레스토랑은 좀 다른 건가? 여기 खत्म. इस लड़की ने रिक्शा रिक्शा लेने से उतरने तक एक एक चीज इसने दिखाई है. अब ये कोई ना कहे कि ये यार इंडियन था, इसने वो चीज दिखाई वो नहीं दिखाई है. हो सकता है इसने प्लेजरिज्म किया हो या इसमें कोई चीज ऐड कर दी हो अपनी तरफ से. उस लड़की ने रिक्शा किस तरह लिया, टिकट किस तरह लिया, टोकन किस तरह लिया, फिर किस क्या क्या चीज़ उसने दिखाई, हर चीज़ उसने दिखा दी. और जो उसकी फिर बातें थी नीचे उसका आ रहा था, इंग्लिश में तर्जमा आ रहा था, ट्रांसलेशन चल रही थी क्योंकि वो तो कोरिया बोल रही थी, कोरियन जुबान आते हैं. तो कमाल था जब उसने रिक्शा लिया, रिक्शे वाले ने उसके साथ कोऑपरेट किया. उसके साथ बाद उसने फिर एक स्टेप रिक्शा लेने का तरीका उसने बताया कि उसने जब रिक्शा लेके पहुंची उधर स्टेशन, आई थिंक गुड़गांव जा रहे थे. तो जब वो गलियों चौराहों से गुजर रहे थे ना, मेन रोड से गुजर रहे थे, मतलब कि ना मुझे तो अच्छा लगा उधर सफाई सुथराई देख के. उधर ना क्लीननेस सबसे बड़ी चीज़ होती है, सफाई. चीज़ सादा भी हो ना, सिंपल चीज़ भी हो, लेकिन वो साफ सुथरी हो तो उसमें अट्रैक्टिवनेस नज़र आती है. तो अगर चीज़ जितनी मर्जी मतलब हो, रंग बिरंगी हो, मतलब बड़ी एडवांस किस्म की हो, लेकिन उस सफाई ना हो तो वो बोरिंग ही नज़र आती है. चीज़ें मेन यही थी कि रोड्स बने हैं, अगर रोड की सफाई सुथराई रखी है तो सिंपल नजर आ रहा था. स्टेशन बड़ा कमाल का था, टीयर वगैरह लगी हुई थी, ठीक है ना, बड़ा कमाल. एंटर जब हुई वो लिफ्ट जो लगी चलती है, वो चेयर जो चलने वाली होती है, उसका नाम मुझे ज़हन में भूल गया, वो भी थी. अक्सर हमारे इधर तो नहीं मिलती, हमारे तो सीढ़ियां ही होती हैं. नहीं नहीं लगी हुई है, स्टेप्स होते हैं, लेकिन वो मैंने बोला था ना, वो खराब पड़ी हुई मेट्रो लेवल की भी स्टेप्स चेयर आई थिंक इसका नाम है. यहां पर मेरी बात सुनने ना, सहूलतें यहां पर भी हैं. ये है कि ज्यादा तादाद भी नहीं कम है, लेकिन जो कम है भी उनका हम जो आम आवाम है ना उसका जो ख्याल नहीं रखते, उसका गंद वहां पर फेंकते हैं, उसका वो तो ठीक है, वो तो आपने रखना इस्तेमाल कर, वही बात है इस्तेमाल स्टेशन की. आपने मेरी बातें नहीं देखा होगा, देखने के बावजूद वो जो लड़की बातें कर रही थी उसकी सफाई सुथराई क्लीननेस आपको क्या अच्छी लगी उस पर बात करें? बहुत अच्छी, बड़ा खूबसूरत है हमारे. सफाई बेसिकली सबसे बड़ी मुझे चीज नजर आई जो वो थी सफाई. बिल्कुल बड़ी सफाई, बहुत अच्छा, खूबसूरती भी थी यार, बड़ा अच्छा जो है ना. आपने एक चीज नोट की है कि नहीं, जब उसने वो टोकन लिया ना, हमारी तरफ भी इस तरह का टोकन ही मिलता है ये, ठीक है ना, मेट्रो यार, वो जो टच सिस्टम होता है उनके ऊपर लगाया ना, वो डंडे से लगे होते हैं, वो उनसे उनको समझ नहीं चल रही थी ये टोकन लगा के हमने इन किस तरह होना है. वो कोई भाई बोल रहा था पीछे से आवाज, हम लोगों ने सुनाई थी भी इनको, यार थोड़े से ना रास्ता समझा दो, ये गाइड कर दो बंदा जो जान ले. मैं तो सोच रहा था ये जो चाइनीज हैं या दूसरे जापानीज हैं या दूसरे मालिक हैं, इनमें ये तो आम सी बात होगी, तो इनके लिए कोई खास तो नहीं है, लेकिन फिर भी वो विजिट करने के लिए आई बड़ी बात है. की और यहाँ की जो है ना ट्रेन में थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है, नहीं पता चलता. लाजमी ये नहीं है कि वो उसने ऐसी ट्रेनों में बहुत ज्यादा सफर किया हो सकता है वहाँ की. नहीं यार ये बात हो सकता है, आपकी बात ठीक है,
लेकिन आपको पता है लेकिन आपको माननी पड़ेगी एक चीज मैंने नोट की है, इंडिया के लोग जो है ना इन चीजों का ख्याल रखते हैं, हमारे जो इधर है ना कोई 100% मैनेजमेंट अभी भी किसी के पास है, उधर जो उसका डिब्बा है वो फेंक देते हैं, कोई सी यानी कि स्मोकिंग करके फेंक के चला गया, यानी कि कोई लेज वाला पैकेट कोई उठा के इस तरह फेंक के चला गया भी, यानी कि इस तरह का कोई निजाम हमारे पाकिस्तान के अंदर नहीं है। पता क्या होता है, हमारे सफाई सुथराई जो होती है ना वो आवाम की मदद से ही होती है, वही तो बात है। ये नहीं है कि वहाँ पे ठीक है उन्होंने बंदे रखे हुए होते हैं जो वहाँ पे सफाई करते हैं, एक दो दिन में दो तीन दफा करते होंगे, लेकिन मेन बात यह है कि अगर आवाम चाहेगी ना तो तब वहाँ पे सफाई रह सकेगी। तो अंदर का जो माहौल उस लड़की ने दिखाया मैं कहता हूँ बहुत नीट एंड क्लीन था, बाहर भी और अंदर भी, और वो भी लड़की के भी जो है ना तासरात वो भी देखने वाले थे कि वाकई बहुत ज्यादा इम्प्रेस हुई है वहाँ के चीजों से। असल में बहुत बड़ी बात है भाई, फॉरनर जो ऐसी चीजों से मुतासर हों तो मुझे सब मुतासर होते हैं, फायदा होता है ना दूसरे लोग, हम लोगों ने देखा हम लोग कितने खुशी हो रही इंडिया के अंदर जो है ना बाहर कंट्री से आके ट्रेवल कर रही है वो, ये इन चीजों से मुतमिन है, ठीक है नुकसान भाई ये बड़ी मैटर करती है। अगर मैं मिसाल देता हूँ, वो कोरियन की लड़की ने हमें मेट्रो दिखाया, इंडिया का सफर किया, सारे एक्सपीरियंस किया, अब जब वो अपनी कंट्री में ये जिन जिन लोगों ने ये वीडियो देखी होगी जहाँ जहाँ पे जिस जिस हमने देखी, में देखी गई है वहाँ पे गुड इम्पैक्ट पड़ा होगा ना। हाँ जी ये हमने देखी है, हमें भी लगा कि यार हमें भी सफर करना चाहिए, हमारी भी ऐसी होनी चाहिए, क्यों नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी जो मेन बात जो मुझे मेन बात लगी, बात वॉशरूम, पाकिस्तान का कोई भी स्टेशन ले रहे, पाकिस्तान का मेट्रो स्टेशन ले रहे, पाकिस्तान का रेलवे स्टेशन ले रहे, पाकिस्तान का अपना हवाई जहाज का अड्डा, कोई भी लगा लेने मेरी बात सबसे पूरी हालत होती है। अगर कार लेवा दे तो पैसे देने पड़ते हैं, चाहे ट्रेवल आप ये अगर ये बच्चों के ऊपर करें वो भी आपको पता बेकार से बने होते, पाकिस्तान की एयरलाइन हो, पाकिस्तान की ट्रेन हो, पाकिस्तान की जो जिसमें बस भैया पाकिस्तान की किसी भी एयरलाइन या किसी भी ट्रेन का खूबसूरती का अंदाजा लगाना हो तो उसके वॉशरूम आपको उसने चेक करवाया, चल जाएगा उसने चेक करवाए हैं, यकीन कर रहे हैं नीट एंड क्लीन थे, सफाई हुई थी, कोई गंद नहीं था, खुश्क थे बड़े, मतलब भाई ये एक साफ सुथरा था भाई। मैंने खुद पीआईए में हमारी अपनी इंटरनेशनल एयरलाइन है हमारे मुल्क की, मैं यहाँ पे अच्छा तो नहीं लगता लेकिन हकीकत जो है वो मैं बता रहा हूँ कि मैंने पीआईए में भी सफ़र किया है, थाई में भी किया है, कतर में भी किया है, तो यकीन जाने जो सबसे गई गुजरी थी वो हमारी पी आई ए हमारे भाई इसमें सफर यार इस तरह में हमारे नए जो जहाज हैं आप उसमें तुमने कभी सफर किया? मुझे पता था आप ये क्वेश्चन कर रहे हैं। अच्छा बोले मैंने सफर नहीं किया, तुम्हें कैसे पता? उसने जो सफर करके आया देख कर खुद आया से खुद बात की है कि तुम्हें ना तुम देखते हो ना तुमको पढ़ते हो अपने आप से छोड़ देते मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि मैं किसी दूसरे मुल्क एयरलाइन की तारीफ करूं, मेरी बात सुने, थाई एयरलाइन की तारीफ करूं, कतर की करूं, हमारे मुल्क की जो तारीफ होनी चाहिए, जो मसला था जो फॉल्ट था वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि हमारे मुल्क एयरलाइन का ये मसला था। यार फिर भी कोई ना कोई दूसरे मालिक के लोग उसमें सफर करते होंगे ना, पाकिस्तान के अलावा कोई भी नहीं करता, बहुत रेयर है, बहुत रेयर है कोई दूसरे मुल्क का हमारी एयरलाइन में सफर करता हो, साउथ अफ्रीका के लोग करते होंगे मेरी बात पे यकीन करें। आपने फेसबुक पे काफी उनका मेरा भी चाचू लगता है वो दुबई आता जाता है वो भी पी आई का बोल यकीन कसम से बोल रहा हूँ रहमतुल्लाह वो भी बोल रहा था ना और नहीं है। यकीन जाने जो सीटें थी ना जो सीटें थी ऐसी नहीं की बसेस की होती है जैसे पाकिस्तान की एयरलाइन की
चले जी खैर ये अब रहमतुल्लाह को शिकवा ना करना, अब ये साउथ कोरियन लड़की ने सारा कुछ दिखा दिया। मुझे कोई किला शिकवा अच्छा, नहीं है, मैं क्लियर। अच्छा तुम्हें कैसा लगा? मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत खूबसूरत लगा। मिलते हैं नई वीडियो में नेट आप साथ, तब तक दीजिए इजाजत। अल्लाह।